सबु किछि संभव सबु किछि आपण समस्त सामने संभव। दर्शक बंधु आम सहित उपस्थित रहे मंच उपरे मान्यवर विधायक डेलांग पिपिली श्री आश्रित पट्टनायक तत्सहित आपण मानक अनुरोध एमती किछि स्वागत देइथिलु। वर्तमान समय आसुछि जेतेबेले मंच उपरको आगमन करिवे महानुभाव आपण मानकर करताली एवं हुड़हुड़ी रे शुभमय ध्वनि रे शुभानुशुभ स्वागत करिवे आपण माने। आपण समस्त को अनुरोध करी आपण समस्त हाथ आउ गोटे थर प्रखर ध्वनि रे करताली छुटिब आपण मानकर हुड़हुड़ी स्वागत जणेबा मान्यवर मुख्यमंत्री ओडिशा श्रीयुक्त मोहन चरण माझी जदि आसंता आउरी सुंदर हुआ। वाम पार्श्व जो भाई माने अच्छा लेफ्ट साइड रे से माने भी टिके हाथ ऊपर करके जोरदार ताली दियंते कि जे केते जड़ितता अच्छी तांकर हृदय माटी सहित एवं केते जड़ित अच्छी से समस्तंकर सुंदर भाव प्रगतिशील ओडिशा पथरे आगे नवा समस्त को मु चाहूँगी। वर्तमान समय आसी जाइए आज्ञा आमे आमर प्रतिज्ञा रक्षा करवा आमे आमर कथा को रखी मानक हुड़हुड़ी सहित करताली ध्वनि एका सांगरे आसवा दरकार गोटे समय रे आउ गोटे थर हम कि दर्शक बंधु हुड़हुड़ी एवं तालीर से शब्द श्रीयुक्त मोहन चरण माझी महोदय संभावनार जड़े श्रोता संभावनार मनीष संभावनार व्यक्तित्व महोदय आम सहित आम गण में उपस्थित अच्छा मंच उपर तत्सहित आम सहित उपस्थित अच्छा श्रीयुक्त आश्रित पट्टनायक मान्यवर विधायक डेलांग पिपिली ललितेन्दु विद्याधर महापात्र महोदय पूर्वतन विधायक ब्रह्मगिरी सिद्धांत महापात्र महोदय मान्यवर विधायक दिगपहंडी श्रीयुक्त ओम प्रकाश मिश्रा मान्यवर विधायक सत्यवादी चरण माझी मान्यवर मुख्यमंत्री ओडिशा एवं तत्सहित समस्त विधायक हरि ओम आनो भद्राः क्रतवो यन्तो विश्वातो धर्मदासो अपरेतास उद्वेदा देवानो जाता सदा मृदवेदे आसन्नपरायो वो रक्षिता पासे देवा भयं देवान आयो प्रतिरंधु जेवासे तान पूर्वयानि विदाहो महे वयं भगन निद्रामदितिन्दस्याम श्रीधम्म अर्यमणं वरुणघोषो ममस्विन सरस्वती संध्यारे उपस्थित अच्छा श्रीयुक्त आश्रित पट्टनायक मान्यवर विधायक डेलांग पिपिली आम सहित उपस्थित अच्छा श्रीयुक्त ललितेन्दु विद्याधर महापात्र पूर्वतन विधायक ब्रह्मगिरी आम सहित उपस्थित अच्छा श्रीयुक्त सिद्धांत महापात्र मान्यवर विधायक दिगपहंडी आम सहित उपस्थित अच्छा श्रीयुक्त मोहन चरण माझी एवं सभापति ए अनुष्ठान हरदुर्गा यूथ क्लब सभापति श्रीयुक्त अश्विन कुमार साहू एवं संपादक श्रीयुक्त विवेकानंद षडंगी उपस्थित अच्छा जोरदार करताली माध्यम रे स्वागत जनाइबा समस्त अतिथि मान को मंच उपरे एवं मो क्लब रा मेंबर मान को अनुरोध करुछि समाने पुष्पगुच्छ एवं उपढोकन माध्यम रे संवर्धित करिवे समस्त मंचसीन अतिथि मान को एवं मु चाहिबी जेतेबेले आमे माने जोरदार करताली एवं हुड़हुड़ी आसुथुबो स्वागत आहुरी नियारा होथुबो ऐतिहासिक होथुबो।
आपण मानक अनुरोध जोरदार करताली माध्यम रे सजांतु आज रे संध्या को आपण आपण मानक सामने समस्त मान्यगण्य व्यक्तित्व मानक उपस्थिति रे गोटे एमती संदर्भ गोटे माटीर सौंदर्यता को दर्शेब माटी केते जड़ित ओडिशार परंपरा सहित संस्कृति सहित ताकू दर्शेब मु अनुरोध करुछि गोटे सुंदर दृश्य चलचित्र आपण समस्त सामने प्रदर्शन करा जिवो जार डायरेक्शन देइछंती वर्तमान चाहिबी एठी जेते जना भाई भौणी माँ मौसी बसी देखुं दूर प्रति से गोटे थर सामने रखा समस्ते मिसिकी गोटे थर जोरदार करताली देवे समस्त मंचासीन अतिथि मानक मान्यवर मुख्यमंत्री ओडिशा श्रीयुक्त मोहन चरण माझी महोदय सभापति श्री अनुरोध रखुची आपण समस्त को एवं अनुरोध रखुची मंचासीन समस्त अतिथि मानक गोटे सुंदर ऑडियो विजुअल आपण समस्त सामने प्ले हम ए गाँ माटीर महक दर्शेब ए गाँ माटीर भल पाइबा दर्शेब ए मनीष मानकर दरदी हृदय को दर्शेब सिंधु पर दिल रुचे ओ सिंधु पर दिल रुचे हे समय होरा होची अड़ी मु करूची मु पिला दिन मते दिया फेरई मु पिला दिन मते दिया फेरई हे समय बयस मोर नीलो चोरी चोरी करी पुणी भरा पड़ी धान धरी उठ बस हे समय होरा होची अड़ी मु करुची मो दुष्टामी दिन को दिया फेरे मो दुष्टामी दिन को दिया फेरे हे समय बयस मोर नीलो चोरी
ছোট ছোট কথারে বুঝলেই বাপাଙ୍କୁ ନ ଜଣେଇ ନାଟ ଦେଖିବାକୁ ଲୁଚି ଲୁଚି ଯାଇଛି ରାତି ଅଧାରେ ମାମୁଁ ଘରେ ଖରା ଛୁଟି କାଟିଛି ଗଛ ଉପରୁ ଖସି ପଡ଼ିଛି ଅହି ପାଣିରେ ମାଛ ଧରିଛି ପାଣ ଫୁଟେଇ ହାତ ପଡ଼ିଛି ହେ ସମୟ ହଜିଲା ଦିନକୁ ଦିଅ ଫେରେଇ ମୁଁ ହଜିଲା ଦିନକୁ ଦିଅ ଫେରେଇ ଏ ସମୟ ବୟସକୁ ମୋର ମିଲ ଚୋରେଇ ଏ ସମୟ ବୟସକୁ ମୋର ମିଲ ଚୋରେଇ सिंधु पर दिल रुचे तू सिंधु पर दिल रुचे हे समय होरा होची मरी मु करुची मो पिला दिन मते दिया फेरेई मो पिला दिन मते दिया फेरेई मो दुष्टामी दिनକୁ ଦିଅ ଫେରେଇ ମୁଁ ହଜିଲା ଦିନକୁ ଦିଅ ଫେରେଇ अनेक अनेक धन्यवाद। यही थिला गाँव अति निरीह पड़ियार गोटे परिचय गोटे एमती चित्र दृश्य जो दृश्य रे आपण माने समस्ते अभिभूत होते आज्ञा अनेक अनेक धन्यवाद आपण मानक वर्तमान अनुरोध रख जी आमको सब बेले साहस दे आसी कांधरे हाथ रखिंट असमय समय ठिया होती ए अंचल समस्त बासिंदा अति प्रियर अति निजर हृदय साइति थिबा जड़े मनीष आपण मानकर अति प्रियर रिंकू भाई मो डाकिया को चाहिए श्रीजुक्त आश्रित पट्टनायक मान्यवर विधायक डेलांग पिपिली महोदय स्वागत संभाषण देवे। मोहन चरण माझी महोदय हरदुर्गा यूथ क्लब रा समस्त मेंबर मानक तरफ भल पाइबा एवं गोटे सुंदर भेटीर प्रस्तुति हृदय आपण समस्त सामने मान्यवर मुख्यमंत्री ओडिशा श्रीजुक्त मोहन चरण माझी महोदय अनुरोध रखी ए स्वागत को आउ टिके भव्य करंतु आपण माने निज करताली माध्यम रे हुळहुळी माध्यम रे श्रीकांत पट्टनायक महोदय जड़े अद्वितीय समाज सेवी भुवनेश्वर बासिंदा श्रीजुक्त श्रीकांत पट्टनायक महोदय गोपबंधु सेवा सम्मान अधिकारी 14तम कुमार उत्सव बलारपुर आपण मान अनुरोध रखी जोरदार करताली माध्यम रे स्वागत संभाषण देवे संवर्धित करेंगे समस्त अतिथि मानक गहन रे वर्तमान अनुरोध रखी गोपबंधु सेवा सम्मान पुनर्बार श्रीजुक्त प्रदीप साहू अलारपुर जड़े अनन्य व्यक्तित्व जड़े समाजसेवी आपण समस्त सामना को अनुरोध रखी मंच उपरक आसी संवर्धित हे परे अनुरोध रखी विद्यार्थी सम्मान पाई उपयुक्त व्यक्तित्व हिसाब रे अनुष्ठान तरफ ए वर्ष पाई विष्णुप्रिया साहू अलारपुर जोरदार करताली माध्यम रे स्वागत जणैबा महोदय को पर अनुरोध करी एफसीता प्रियदर्शिनी रथ पुनर्बार अलारपुर बासिंदा विद्यार्थी सम्मान रे सम्मानित होगा को जाउछंती आज रे मंच रे मान्यवर मुख्यमंत्री ओडिशा उपस्थिति रे वर्तमान अनुरोध रखी विश्वकर्मा सम्मान पाई अनुरोध रखी देवेंद्रनाथ रथ महोदय रूपदेईपुर जड़े बासिंदा
विश्वकर्मा सम्मान रे सम्मानित हेबे आज रे संध्या रे देवेंद्रनाथ रथ परे परे अनुरोध रखिबी सुरेश महापात्र पिपिली महोदय उपस्थित रही संवर्धित हेबे विश्वकर्मा सम्मान रे शिल्पी को सम्मानित करुछंती माननीय मुख्यमंत्री ओडिशा एवं उपस्थित समस्त विधायक। सुरेश महापात्र पिपिली परे परे गोटे नियारा सम्मान माटीर मनीष पाई आपण समस्त सामना को मु अनुरोध रखिबी प्रभाकर प्रधान मंगराजपुर पिपिली बासिंदा महोदय को अनुरोध रखिबी मंच उपर उपस्थित रही संवर्धित हेबे एवं आपण मान को अनुरोध रखिबी जोरदार करताली माध्यम रे आपण माने मध्य संवर्धित करथांतु मंच उपर उपस्थित समस्त व्यक्तित्व मानकर। एबे अनुरोध करिबी प्रकृति बंधु अनुरोध करी विश्वनाथ प्रधान महोदय को श्रीजुक्त विश्वनाथ प्रधान प्रकृति बंधुर सम्मान रे सम्मानित होबाकू जाउछंती आज संध्या रे एवं वर्तमान अनुरोध करी कलाकार सेवा सम्मान निरंजन पालता महोदय को जोरदार कर प्रिय एवं कलार अधिकारी मनीष आपण समस्त सामने रे संवर्धित होउछंती सम्मानित होउछंती। वर्तमान हर दुर्गा सेवा सम्मान के स्वागत जणेबे श्रीजुक्त पूर्ण चंद्र साहू हर दुर्गा सेवा सम्मान सेवारे प्रति एई मनीष नियारा व्यक्तित्व अधिकारी आपण मानकर अंचल आपण मानकर गाँव आज्ञा जोरदार करताली देवे। पिपिली विश्व प्रसिद्ध चांदुआदी आज सभारे आज संध्या उपस्थित माननीय मुख्यमंत्री ओडिशा को आम संवर्धित आउथरे करने चेष्टा करिबा। श्री जगन्नाथ को आशीर्वाद संपूर्ण ओडिशा उपर रहू आपण मानकर आशीर्वाद ए मंच प्रति रहू एवं जो माने वर्तमान सुधा भी उपस्थित से हृदयतार सहित अनेक अनेक धन्यवाद कारण आपण माने ये उपस्थित से मंच उज्जीवित एवं आपण मान अनुरोध रखिए आ कि समय आम सहित उपस्थित रही कलाकार अपेक्षारत यूथ क्लब तरफ उपहार एवं भेटीर ए संवर्धना माननीय मुख्यमंत्री श्रीजुक्त मोहन चरण माझी आश्रित पट्टनायक महोदय आज संध्या को स्मरणीय रखा उद्देश्य रे अनेक अनेक धन्यवाद उपस्थिति आज मंच रे तत्सहित परे परे अनुरोध करी बाणिकेश्वरी नृत्य मंजरी मंगलपुर कलाकार माने एवं गुरु उपस्थित रही सम्मानित है आज मंच रे। अनेक अनेक धन्यवाद। शेषे वीर भाई मान को डाकिया को चाहिए जगत जननी पाइक आखड़ा ढेंकानाल कलाकार एवं तंकर गुरुश्री को क्या नहीं